मेरा नाम पूजा सेठिया है और मैं यहाँ लगभग 20 दिन पहले आई थी। मुझे टिनेटिस की प्रॉब्लम थी, तो टिनेटिस में लगभग 20 डेज के ट्रीटमेंट के बाद मुझे 80% तक रिलीफ रहा है। तो उसमें क्या क्या होता था आपको? कानों में से आवाजें आती, किस तरह की आवाजें आती? जैसे हवा का चलना और मशीन चलती है, इस तरीके की आवाज आती थी। अब वो आवाजें लगभग 80% तक मुझे 80% आराम है।